ये यहाँ रख देता हूँ। अरे ये क्या, डिब्बा नीचे गिर गया। ये यहाँ रखकर चॉकलेट उठाता हूँ। अरे तुमने ये क्या किया? रुको चाचा, मैं चॉकलेट उठाकर देती हूँ। ये लो चाचा, अपनी चॉकलेट। चाचा ये लो, 100 रुपये की चॉकलेट दे दो। ये टेस्ट करती हूँ। वाओ, कितना टेस्टी है। आपको को भी खाना है तो वीडियो को लाइक करके जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब करके कमेंट में अपना अपना नाम बताओ। ये लो अपने बाकी के पैसे इनसे बोल दो, चैनल सब्सक्राइब कर दे। अरे चाचा ये अच्छे लोग हैं, कर देंगे। मैं चलता हूँ।